أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين آمنوا وكانوا يتقون. لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم. سورہ یونس کی ان آیتوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے دوستوں کا اپنے ولیوں کا ذکر فرمایا ہے اور ان کا حال کیا ہوتا ہے اور ان کو کیا بشارتیں اللہ تعالیٰ کی جانب سے ملی ہیں یہ بات بیان فرمائی. ارشاد فرمایا الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون. سنو لوگوں, اللہ کے دوستوں پر نہ خوف ہے اور نہ وہ رنج کرتے, نہ ان کے اوپر کوئی خوف ہوتا ہے اور نہ وہ غم کرتے ہیں. خوف کس کو کہتے ہیں؟ خوف کہتے ہیں آگے آئندہ زمانے میں کوئی پریشانی سے ڈرنا کہ کہیں یہ بیماری تو لاحق نہیں ہو جائے گی, فلاں دشمن تو مجھے نہیں مار دے گا, یہ میں غریب تو نہیں بن جاؤں گا, طرح طرح کے اندیشے جو پیش آتے ہیں آئندہ کے بارے میں اس کو کہتے ہیں خوف, ڈر. اور رنج و غم کس کو کہتے ہیں؟ ارے میرا ایسا ہو گیا, میرا یہ نقصان ہو گیا, میرے بیٹے کا انتقال ہو گیا, اور میرا اتنا بیلنس کم ہو گیا, یہ تجارت ٹھپ ہو گئی, یہ چیز ٹوٹ گئی, یہ چیز برباد ہو گئی, تو پرانی چیزوں پر رہیں. تو اللہ کے دوستوں کا حال یہ ہوتا ہے کہ یہ دونوں چیزوں سے وہ اللہ کے فضل و کرم سے مطمئن و مامون رہتے. یہی دونوں چیزیں انسانوں کو زیادہ پریشان کرتی, آئندہ کا ڈر, پرانا رنج. اور اللہ کے ولی وہ آرام سے رہتے ہیں الحمدللہ, اللہ تعالیٰ کی طرف سے ان کو تسلی دی جاتی ہے, اللہ کے فرشتے ان کو تسلی دیتے ہیں. تتنزل علیہم الملائکہ, کہ اللہ کے فرشتے ان کے اوپر اترتے ہیں جب ان کو کوئی پریشانی لاحق ہوتی ہے, کوئی گھڑی ایسی آتی ہے تو اللہ کے فرشتے آتے ہیں اور کہتے ہیں اللہ تخافوا ولا تحزنوا, کہ تم کوئی خوف نہ کرو اور نہ رنج کرو. وابشروا بالجنۃ التی کنتم توعدون, اور تمہارے لیے جنت کی بشارت ہے, اس کا وعدہ کیا جا رہا ہے. یہ دنیا چند روزہ ہے اور جو دیا وہ بھی اللہ کا ہے, جو لیا وہ بھی اللہ نے لیا, تو اس لیے ان کو رنج تو نہیں ہوتا ہے, کیونکہ اگر کوئی ان کا نقصان ہو گیا تو اس سے ان کو صدمہ نہیں ہوتا ہے کہ ہارٹ اٹیک ہو گیا, ہارٹ اٹیک ہو گیا. لوگوں کو ہارٹ اٹیک ہو جاتا ہے, ڈپریشن میں چلے جاتے ہیں, تھوڑا سا نقصان ہوا بس ایسی ٹینشن ہوئی, ایسا ڈپریشن ہوا کہ بس بیمار پڑ گئے, شوگر ہو گئی, بلڈ پریشر ہو گیا, اور پاگل بھی ہو جاتے ہیں بہت سارے لوگ. اور آئندہ کے بارے میں رنج و غم ہوتا ہے, اس میں کھلے جاتے ہیں کہ کیا کہ کہیں یار غریب نہ بن جاؤں, پیسہ بہت کم ہے. ایک کے بارے میں سنا کہ میرے تو بس اتنے 25-30 لاکھ روپے ہی بچے ہیں, اب کیا ہوگا. اتنے پیسے ہونے کے باوجود بھی ان کو غریبی سے ڈر لگ رہا ہے. اور اللہ کے ولیوں کا حال یہ رہتا ہے کہ جو چیز لی وہ بھی اللہ نے دی تھی, تو اللہ کی امانت تھی وہ لے لی, کوئی بات نہیں. ان للہ ما اخذ و لہ ما آتا, جو لیا وہ بھی اللہ کا, جو دیا وہ بھی اللہ تعالیٰ, اللہ تبارک و تعالیٰ کا. تو اس لیے کوئی اور آئندہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے مدد ہوگی ان شاء اللہ تعالیٰ. اللہ تعالیٰ ہمارا کارساز ہے, اس نے وعدہ فرمایا ہے, اللہ کے اوپر بھروسہ ہے, جس نے آج کھلایا وہ کل بھی کھلائے گا ان شاء اللہ تعالیٰ. تو اس لیے وہ بالکل مطمئن رہتے ہیں. یہ چیز کس کو حاصل ہوتی ہے؟ یہ جو اللہ سے تعلق رکھ لیتا ہے,
इसका दिल अल्लाह से जुड़ जाता है तो अल्लाह ताला उसको ये इत्मीनान नसीब फरमा देता है। अला इन औलिया अल्लाह ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून الذين آمنوا وكانوا يتقون। लेकिन अब तो हर कसो नाकस कह देगा मैं भी अल्लाह का वली हूं साहब, तो ये नहीं है। अल्लाह के वली कौन है? जो ईमान लाए और जो तकवे के मुताबिक जिंदगी गुजारते हैं। ऐसा भी नहीं है कि अब तो उल्टा लटकना पड़ेगा अल्लाह के वली बनने के लिए और रातों में जाकर के वहां सुनसान में या दरिया के किनारे या नदी के अंदर ऐसा मुसल्ला बिछा के और नमाज पढ़ना पड़ेगा और ऐसी नमाज, ऐसा कुछ भी नहीं। सीधी सी बात है, करने वालों के लिए ईमान ले आओ, वकानू यत्तकून, और तकवे के मुताबिक जिंदगी गुजार लो, मतलब अल्लाह की नाफरमानी से बचो, अल्लाह के फर्ज पूरे करो जो अल्लाह ताला ने फराइज आयद की है, नमाज, रोजा, जकात, हज, और जो मना कर दिया है सूद ना खाओ, हराम ना खाओ, खियानत ना करो, किसी का माल ना खाओ, चाहे वो किसी का भी हो, अपनी बीवी का हो, या मेहर रहे तो मेहर अदा करो। तो बस यही तो तकवा है कि एक एक रुपया में देखे इंसान कि ये कहाँ से आया, कि मेरे लिए हलाल है कि ये हराम है। तो तकवे के मुताबिक जिंदगी गुजारे और उनकी सिफात आज की आयत में बयान फरमाई अल्लाह के वलियों की और मोमिनों की, क्या ये ईमान तक्वा। अत्ताकिदून अल-आबिदून अल-हामिदून अस-साइहून अर-राकिहून अस-साजिदून अल-आमिरून बिल-मारूफ वन-नाहून अनिल-मुनकर वल-हाफिज़ून लिहुदूदिल्लाह वबशिरिल-मुमिनीन। उनकी सिफात ये बयान फरमाई के उनका जानो माल अल्लाह ने खरीद लिया, वो अल्लाह के लिए जान दे देते हैं, मरते हैं मारते हैं अल्लाह के लिए, और तौबा करने वाले होते हैं, ताइबून, तौबा करने वाले अल्लाह के वलियों की। पहले दूसरे अंदाज से वहां वलियों का जिक्र नहीं, बस मोमिन का जिक्र है, लेकिन ये सब अल्लाह के वली हैं, तौबा करने वाले, ताइबून, तौबा करना ये मोमिन की अल्लाह के वली की खास शान है कि गलती हो जाए फौरन तौबा करे, अस्तग़फिरुल्लाह अस्तग़फिरुल्लाह। अलआबिदून, इबादत गुजार होते हैं, इबादत उनका खास मशगला होती है। इबादत क्या है? अल्लाह की ताअत ही इबादत है। जरूरी नहीं है कि नवाफिल की कसरत करो आप, तहज्जुद में 12 रकात ही जरूरी नहीं है, 2 रकात ही पढ़ ली लेकिन बस अल्लाह से दिल लगा रखा है और अल्लाह की नाफरमानी नहीं कर रहे हैं तो ये भी इबादत है। फिर दिल की इबादत है कि अल्लाह से उम्मीद, अल्लाह से खौफ, अल्लाह की तरफ इल्तिजा, ये दिल की इबादत है, जिस्म की इबादत से बढ़ जाती है दिल की इबादत। अलआबिदून अलहामिदून, अल्लाह की हम्द व सना करने वाले होते हैं वो, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, हर वक्त हम्द के जमजमे उनकी जबान पर जारी रहते हैं। अस्साइहून, साइहून की तशरीह में बाद मुफस्सरीन ने रोजा लिया है, रोजा रखने वाले होते हैं। الراكعون الساجدون, रुकू और सजदे करने वाले होते हैं। الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر, नेकी का हुक्म करते हैं बुराइयों से रोकते हैं, ये अल्लाह के बंदों की शान है, नेकी करते भी हैं नेकी का हुक्म भी करते हैं, खुद नेकी पर अमल पैरा होते हैं और उसका हुक्म देने वाले होते हैं, बुराइयों से खुद रोकने वाले होते हैं, والناهون रोकने वाले होते हैं, यानी कि बस रुके हुए हैं खुद, और बच्चा क्या कर रहा है, बीवी क्या कर रही है, भाई क्या कर रहा है, पड़ोसी क्या कर रहा है, कोई सरोकार नहीं, उनको हुक्म करते हैं नेकी का और बुराइयों से रोकते हैं। वल हाफिज़ून लिहुदूदिल्लाह, अल्लाह की हदों का ख्याल करते हैं कि इससे आगे नहीं बढ़ना है, ये जो अल्लाह ने कुरान में जितनी हद बता दी है इससे आगे नहीं बढ़ना, ये हलाल इतना अल्लाह ने वसी किया है कि हलाल में हराम में जाने की क्या जरूरत है, बस वो हद आ गई है, जायज नहीं है मेरे लिए, वो हद है, अब इससे आगे नहीं बढ़ सकता मैं। वल हाफिज़ून वबशिरिल मुमिनीन, बशारत सुना दो तो अल्लाह के वलियों को भी, अल्लाह ताला ने क्या फरमाया, लहुमुल बुशरा फिल हयातिद दुनिया व फिल आखिरा, उनके लिए बिशारतें हैं दुनिया की जिंदगी में भी और आखिरत में, यानी दुनिया में ऐसा नहीं है कि दुनिया में अल्लाह के वली
बिल्कुल बेकस बेहाल परेशान रहेंगे। अल्लाह ने कहा दुनिया में भी उनके लिए बिशारतें हैं और आखिरत में भी बिशारतें हैं। दुनिया में भी आप अल्लाह के वली की जिंदगी का मुकाबला नहीं कर सकते, चाहे कोई कितना ही मालदार हो, लेकिन एक अल्लाह का वली है तो उसकी जिंदगी में जो खुशी है, जो लज्जत है, जो लुत्फ है, जो ईमानी हलावत उसको नसीब हो रही है ना, वो दुनिया के ऐशो आराम के मुकाबले में वो बहुत ऊंची है, उसका मुकाबला कर ही नहीं सकता दुनिया का ऐशो आराम। चाहे कितने ही गद्दे हों और कितने ही असबाब हों और लुत्फ सुरूर के तमाम असबाब मुहैया हो, लेकिन कुछ नहीं है उसके दिल में जो इत्मीनान है। चाहिए किस वास्ते ए दर्द में खाने के बीच, कुछ अजब मस्ती है अपने दिल के पैमाने के बीच। तो वो अल्लाह का वली उसके फकीरों से हुआ ये हुवैदा, आलूदा ए दुनिया जो है बेगाना है उसका, के जो दुनिया में मुलव्वस हो गया वो अल्लाह से क्या ताल्लुक रखेगा। वो याद है उसकी के भुला दे दो जहां को, हालत को करे गैर वो याराना है उसका। अल्लाह ताला की अल्लाह ताला की याद ऐसी है कि फिर दुनिया और दुनिया की तमाम चीजों की याद भुला देती है। वो याद है उसकी के भुला दे दो जहां को, हालत को करे गैर वो याराना है उसका। अल्लाह ताला की दोस्ती ऐसी है कि हालत ही अलग हो जाती है। फिर कहूम बुशरा फिल हयात दुनिया व फिल आखिरा ला तब्दील अली कलिमात अल्लाह, अल्लाह के कलिमात में तब्दीली नहीं हो सकती। ये अल्लाह ताला ने ये कलमा लिख दिया है कि मेरे वलियों को दुनिया में भी बिशारत है, खुशखबरी है और आखिरत में खुशखबरी है। और जो अल्लाह का बागी है, अल्लाह का मुनकिर है, अल्लाह का नाफरमान है, उसकी दुनिया भी बर्बाद है, आखिरत भी बर्बाद है। अल्लाह के कलिमात में तब्दीली कोई कर नहीं सकता। ला तब्दील अली कलिमात अल्लाह, ज़ालिका हुवल फौज़ुल अज़ीम, यही बड़ी कामयाबी है। और वरना तो वाकयात आए हैं, एक फिरौन का क्या अंजाम हुआ वो भी आज ही के बारे में आया है। वो अल्लाह के बागी का अंजाम होता है कि खुदाई का दावा किया लेकिन क्या हुआ, वो गर्क हुआ, डुबो दिया गया और आखिर में फिर हाथ जोड़ना पड़ा। वजावजना भी बनी इसराइल अल बहर, हमने बनी इसराइल को दरिया से पार करा दिया। कहा मूसा अलैहि सलाम से लाठी मारो, 12 रास्ते हो गए, 12 खानदान थे, अलग अलग खानदानों ने अलग अलग रास्ता चुन लिया। फअतबअहुम फिरऔन व जुनूदुहु, फिरऔन और उसका लश्कर उनके पीछे गया कि पकड़ूंगा मैं इनको। वहीं रहते थे मिस्र में, अल्लाह ताला ने कहा निकाल लो ये जो गुलाम बना रखा है इसको, कौम बनी इसराइल को तुम नजात दिलाओ। और रातों रात निकाला, फिरौन पीछे से गया लश्कर लेकर। बगयन वअदवा, बड़े तकब्बुर में और दुश्मनी में और ज़ोम में गया कि अभी मैं पकड़ता हूँ इनका, चूहों की तरीके से मारूंगा। हत्ता इदा अदरकहुल ग़रक, फिर वो बीच में जब पहुंचा, अभी खुश्की ही थी जब वो पार हो गए, ये बीच में रहा। हत्ता इदा, समुंदर फिर मिल गया। हत्ता इदा अदरकहुल ग़रक, जब डूबने लगा, काला वो कहने लगा, आमनतु अन्नहु ला इलाहा इल्लल्लज़ी आमनत बिही बनू इसराइल व अना मिनल मुस्लिमीन, मैं ईमान लाया अल्लाह पर कि अल्लाह के अलावा कोई माबूद नहीं है और बनी इसराइल जिस खुदा को मानते हैं मैं भी अब उसी खुदा को मानता हूँ। व अना मिनल मुस्लिमीन, मैं सरेंडर हो गया, मैं मुस्लिम हो गया। मुस्लिम कहते हैं इताअत कर लें, अब मैं झुक गया, वो खुदाई का दावा किया था अब मैंने छोड़ दिया। जवाब आया, आल आना, अब मौत के वक्त का कलमा, वक्त का कलमा मोतबर नहीं। जब फरिश्ते नजर आ जाएं, मरने लग रहे हो तब कह रहे हो अब कलमा पढ़ता हूं, अब तोबा करता हूं, तब तोबा भी कबूल नहीं होगी, उससे पहले पहले कर लो। जब तक वो फरिश्ते नजर नहीं आएंगे, मौत बिल्कुल सामने नहीं आ गई है, तो उस वक्त फिर न कलमा मोतबर है न तोबा मोतबर है। फरमाया, आल आना, अब कर रहे हो, वक़्त आसई था कबलो, इससे पहले तो बहुत फसाद मचाया, अल्लाह की नाफरमानी करते रहे। वकुंता मिनल मुफ्सिदीन, जमीन में तुमने तबाही मचा रखी है, फसाद मचा रखा है, बच्चों को जबह कर दिया है बनी इसराइल के, उनकी औरतों को गुलाम बना लिया, तुम्हारे करतूत
तो अब क्या होगा, फलियो मनु नजी का भी बदानी का, आज अब तुम्हारे बदन को तो हम नजात दे देंगे दुनिया में, ले तकून अलीमन खल्फ का आया, ताकि तुम अपने बाद वाले लोगों के लिए निशानी बनो। आज भी उसकी लाश रखी हुई है, निशानी बनी हुई है कि देखो ये खुदाई का दावा करता था, उसका अंजाम क्या हुआ, आखिरत में उसके लिए कोई दोजख की अजाब, दोजख की आग है, अजाब है। अल्लाह ताला ने कहा कि देखो झुकना पड़ता है ना, आदमी अगर इताअत से इख्तियार से नहीं झुकता है, ऐसे मजबूरन झुकना पड़ता है, जब का झुकना फिर काम नहीं आता है। इसलिए तो अल्लाह के वली बनो या अल्लाह के बागी बनो, इख्तियार है। फमन शाह फलयूमिन वमन शाह फलयकफुर, जो चाहे ईमान लाए जो चाहे कुफर करे। इन्ना आतदना लिज़्ज़ालिमीन नारा, जालिमों के लिए आग तैयार कर रखी है हमने। अल्लाह ताला हमें इताअत की तौफीक अता फरमाए और अल्लाह अपने वलियों में हमारा शुमार फरमाए। वाखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, वसल्लल्लाहु वसल्लम अला नबी वअला आलिहि वसहाबी।